हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। एक बार फिर मैं आपके सामने बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना और शेयर करना ना भूलना। तो जल्दी जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आप जो वीडियो में 4 बोतल देख रहे हो ये होम्योपैथी मेडिसिन है। तो मैं आपको इसकी इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। ये जो फर्स्ट मेडिसिन देख रहे हो ये है बैरोनिया। ये मैंने 1 mg से ऑनलाइन परचेज की थी और इसकी प्राइस है 140 और ये मुझे 5 या 10% ऑफ मिली थी वहाँ से। ये है जस्टिसिया, ये भी मैंने वहाँ से परचेज की थी और ये है 100 रुपीज़ की। ये है स्नेगा, ये 120 के है और ये है एस्पिडोस्पर्मा, ये 210 रुपीज़ की है। ये कोरोना में इसकी शॉर्टेज पड़ गई थी ये मेडिसिन की। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है ये। इन चारों को मिक्स करके आप दिन में 4 बार ले सकते हो। अगर किसी को क्रिटिकल प्रॉब्लम हो तो वो इसको 1-1 घंटे बाद भी ले सकता है। इसकी 20 बूंदें लेनी है हमें। अगर हमने इनको ऐसे यूज़ करना है तो इनकी चारों की 5-5 बूंदें पानी में हमने लेनी है, नॉर्मल पानी में। तो मैं आपको बताता हूँ इन चारों मेडिसिन का यूज़ कैसे करना है। मैं आपको एक डेमो दे के बताता हूँ। ये मैंने पानी ले लिया एक गिलास में। मैंने ये मेडिसिन ली और इसकी 5 बूंदें। ये 5 बूंदें इसकी डाली मैंने। ये 5-5 बूंदे लेके इसको थोड़ा सा ऐसे हिला के आप इसका दिन में 4 बार सेवन कर सकते हो। इसका बेनिफिट हमें कफ की प्रॉब्लम के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलता है इसमें। जैसे किसी को जैसे आगे सर्दियाँ आ रही हैं तो कफ की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा हर घर में होती है। तो बड़ों को, छोटों को, तो जैसे किसी की चेस्ट में से विसल की वजह से, हमारे जो बुजुर्ग हैं तो उनको काफ़ी प्रॉब्लम आती है। जैसे चेस्ट में से विसल की आवाज़ आती है, तो बच्चों को बार बार छींकें आनी, सर्दी लगनी जल्दी, इम्यूनिटी कम होनी, तो उसमें ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। तो मेरे खुद का एक्सपीरियंस है। मेरे पापा हैं, उनको कोरोना के दौरान उनको ये प्रॉब्लम हो गई थी। वैसे तो प्रॉब्लम उनको पहले की थी बट कोरोना में उनको ज़्यादा हो गई प्रॉब्लम। तो हम भी काफ़ी सीरियस हो गए कि ये प्रॉब्लम, वैसे भी आप सुन रहे थे कि कैसी कैसी कफ की प्रॉब्लम आ रही है कोरोना में। तो काफ़ी मेडिसिन करवाई इनको, एलोपैथी की मेडिसिन से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो फिर उसके बाद मैंने ये ऑर्डर की मेडिसिन। तो पहले हफ्ते में इसका असर होना स्टार्ट हो गया। तो 15 दिन बाद उनको काफ़ी फ़र्क पड़ा। उनकी जो विसल की आवाज़ें थी वो आनी बंद हो गई। और उसके बाद 15 दिन बाद हमने वही एलोपैथी मेडिसिन यूज़ की और उसका असर होना भी स्टार्ट हो गया, क्योंकि ये इम्यूनिटी को बूस्ट करती है मेडिसिन। तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आगे इसको शेयर करो कि ये मेडिसिन किसी के काम आ सके। तो ये दोस्तों, आगे भी मैं आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। अगर आपको किसी भी प्रॉब्लम के लिए कुछ जानना हो तो मुझे कमेंट में बताइए। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं आगे वीडियो में।